Friends, I am Lakshmindhar Matiari फ्रॉम देवगढ़ ओडिशा। और मैं यूनिफ एकेडमी का JIT-14 का एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। मेरा बच्चा का उम्र है 9 साल। उसको ने बुखार हुआ, वो डॉक्टर के पास गया तो मेडिसिन लेके आया मैं, और वायरल फीवर हो रहा है बोल के डॉक्टर बोले। 5 दिन मेडिसिन खाने के बाद वो ठीक नहीं हो रहा था, फीवर मतलब हो रहा था। तो फिर हल याद आया JIT-14 घर में मेरा है, तो मैं JIT-14 यूज़ किया तो बुखार छूट गया, आस्ते आस्ते कमती हो गया और 1 दिन के बाद पूरा छूट गया। और अभी बच्चा अच्छा है और स्कूल जा रहा है। थैंक यू टू यूनिफ एकेडमी एंड रिजुवेनाइन। थैंक यू।